क्या हुआ माँ, क्यों रो रही हो बेटा? मैंने विमान नहीं देखा रे, विमान ले आ। ठीक है माँ, लाता हूँ। मैं मेरी माँ को रोते नहीं देख सकता रे। आप भी अपनी माँ से प्यार करते हो तो लाइक सब्सक्राइब करो रे। कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिखना। ये लफंगो हट जाओ मेरे सामने से, वरना तुम्हें रप्पा रप्पा झप्पा झप्पा कुप्पा कुप्पा मारूंगा रे। अबे उठ, अभी तो वार्म अप किया रे। लागे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लागे माफियास बड़े। देखो माँ, मैं विमान ले आया। बेटा, तू तो मेरे दिल का टुकड़ा है रे।